रे मुलाकात थी जरूरी नए प्यार की थी चास ने कान पड़वाए करी 12वीं थी पास मेरा कोफ्ता गणा रहे कदे ठाके ले जाता न सिक्योरिटी लवाई तेरे पापा जी ने खास आई चात पे तू बाजी मैं भी हो गए गणा राजी आई चात पे तू बाजी मैं भी हो गए गणा राजी चार मार के न पैर बैठ गया तेरे तपरान के